क्या तुमने सोचा कि दुनिया का सबसे सुंदर रेनबो कहाँ दिखाई देता है? आओ बताता हूँ तुम्हें। ना वो तेरी छत पर, ना मेरी छत पर, और ना बगल वाली पिंकी की छत पर, बल्कि वो दिखता है हवाई में। एक ऐसी जगह जहाँ पर आसमान और धरती सच में मिलकर कला रचते हैं। देखो होता क्या है, हवाई के माउंटेन, बारिश और धूप तीनों मिलकर एक यूनिक सीन बनाते हैं। वहाँ अक्सर हल्की बारिश के बाद सूरज निकल जाता है और जिससे आसमान में रंगों की एक सुंदर परत बनती है, जिसको हम इंद्रधनुष कहते हैं। और हवा तो इतनी साफ है जैसे मम्मी के चांटे। इसीलिए इंद्रधनुष का रंग और भी चमकीला और साफ दिखता है। लेकिन सब्सक्राइब जरूर करें।